And my lo office location is in Bangalore, but right now I'm working from home right now. Okay. So thank you. Who is this Nihal Singh? Who is this? Achha. Okay, fine. Bhanu Prabha. Who is this Bhanu Prabha? Yes, ma'am. I am. Okay, Bhanu. Hello. Hello, ma'am. You are Bhanu Prabha. Okay, hi. Yes, So give me an intro of yours. ma'am. My name is Bhanu Prabha, and I am from Bihar. And I am done BTech, and currently I am working as a software developer in SEROM. And I am preparing UPSC within 6 months. And Okay. yeah. So, Banu, why you want to learn English? Just improve and spoke in frequent. Okay. By the way, it's not frequent, it's fluent. Okay. Okay, ma'am. Okay, thank you. Thank you, ma'am. Huh, so who is Chandan Kumar? Yeah, ma'am. Okay, so can you give me your intro? I am Chandan from Patna, Bihar. Okay, same place. Okay. Chandan, give me your intro. That's it, ma'am. I That's am it. Chandan from Patna, What do Bihar. you क्या करते हो आप? अच्छा, जॉब करते हैं डीएमआरसी में, किसमें? डीएमआरसी दिल्ली मेट्रो. ओके, थैंक यू चंदन. ओके, हु इज दिस धर्मेंद्र यादव? मैम, आई हैव ऑलरेडी गिवन यू इंट्रो. ओके, थैंक यू. सो दिस ओके, यहाँ पे नेम में बहुत कंफ्यूजन हो रहा है. दैट्स निशा उपाध्याय. हु इज दिस निशी निशा उपाध्याय? इट्स निशी. अच्छा, इट्स निशी. ओके, या निशी, गिव मी इंट्रो ऑफ योर्स. आई एम निशी उपाध्याय फ्रॉम गुड इवनिंग मैम. आई एम परस्यूइंग पीएचडी फ्रॉम गुड स्टेट यूनिवर्सिटी. इवनिंग. हाँ, सो निशी, योर इंट्रो वॉज इन द मिड. या गिव मी. हेलो. हेलो. या एम आई ऑडिबल? हे, एम आई ऑडिबल? या यू आर ऑडिबल, यू आर ऑडिबल. कैन ओके. यू स्विच ऑन इट्स द कैमरा? ओके, या फाइन. ऑन. आई थिंक इट्स अ नेटवर्क इश्यूज फ्रॉम योर साइड ना, दैट्स या व्हाई. यू ओके, इट्स डन ना. एनीथिंग एल्स You didn't या tell me that फिर what to do. Actually, I could आई not hear you. ओके ओके. आई एम परस्यूइंग पीएचडी फ्रॉम स्टेट यूनिवर्सिटी कानपुर. इट्स माय सेकंड ईयर. Okay. प्रीवियस ईयर आई वॉज स्टेट हेयर. And why do you want to learn? What learning? What English? Exactly. English just a language. I think language can give us a confidence and straightforward things and fight with others who discriminate with language and humans behavior. Now, sometimes some kinds of humans. That's why. So. Okay, thank you. Okay. Okay, so who is this Prachi Singh? Yes, ma'am, it's me. Good evening, ma'am. Good evening. It's me, So, Prachi, from Lucknow. okay, from I'm a Lucknow you? primary teacher. Yes, ma'am. Yeah, I Good am also evening. there in Lucknow. Okay. I'm a primary teacher. I aim to Okay. be an IAS officer. So from last 5 month, I have preparation for UPSC. Okay. So why do I you want think to learn? it will help me to develop my personality, so I want to learn English. Okay, thank you.
तो अभी जो कोई भी लेफ्ट है मैंने नाम नहीं ले पाई बिकॉज देर आर लॉट ऑफ चिल्ड्रन आई कैन नॉट टेक एवरीबडीज नेम सो जो भी इंटरेस्टेड है अपना इंट्रो देने में कैन कम एंड लाइक गिव देयर इंट्रो ताकि मैं उन्हें पहचान सकूं कोई है यस मैम हाय गुड इवनिंग दिस इज देवेंद्री बेसिकली आई एम फ्रॉम बिहार सॉरी उत्तर प्रदेश अलीगढ़ आई हैव डन बीटेक या उत्तर प्रदेश ओके यू आर फ्रॉम उत्तर प्रदेश ओके आई हैव डन बीटेक एंड आई वाज वर्किंग बिफोर 3 years आफ्टर दैट आई जस्ट अ हाउसवाइफ एंड फॉर द यूपीएससी प्रिपरेशन सिंस 3 months आई स्टार्टेड ओनली And for English, just I want to wait a bit, please. One second, ma'am. For English language, just I want to learn to skill development and fluently speaking, and most of growing the confidence and reduce my hesitation only. Okay. Thank you. Okay. Yeah. Thank you. Anyone else? Hello, ma'am. My name is Meer, but hello. Meer, I'm not able to see you. Ma'am, I'm facing network issue. Sorry, ma'am. Okay. Yes, ma'am. So I am Meer, but and I am from Bihar, and I am pursuing my graduation from Gaya College, Gaya, and I started preparing for UPSC from 2018, ma'am. Okay. Yes. Okay. Thank you. Someone else. Yeah, hello, good evening, ma'am. Good evening. My name is Subodh Kant from Bihar. I work in the Indian Railway as an assistant loco pilot in Maharashtra. Okay. मैं पिछले छह महीनों से यूपीएससी का तैयारी कर रहा हूँ अंकित सर के साथ और मेरी इंग्लिश बहुत ज्यादा कमजोर है इसलिए मैं चाहता हूँ कि इंग्लिश सीखूँ और इस चीज को थोड़ा ज्यादा डेवलप करूँ मतलब पोस्ट अच्छी नहीं थी इसलिए मैं उसमें सर आपकी आवाज नहीं आ रही है नेटवर्क इशू है मैम नेटवर्क पुअर है ओके फाइन या तो एनीवन एल्स हेलो गुड इवनिंग मैम गुड इवनिंग मैम माय सेल्फ इज ताईशा गुप्ता और मैंने भी अभी ज्वाइन किया है यूपीएससी अंकित सर के साथ and I want to be speak English as well as because I want मैं try कर रही English में बोलने का but कुछ mistake हो तो हाँ you should try you must try because I want कि जो हमारा development हो रहा है उस just वो cherry on a cake हो जाए that's why I want you are just like a cherry obviously your cake will be full of cherry don't worry okay Yeah. Thank you so much. Koi or someone else who is most interested? Yes, ma'am. Yeah, sure. Please give me your intro. Yes, ma'am. Good evening, ma'am. Myself Sivendra Singh Jadhav. Okay. I'm working with Indian Navy and currently in Maharashtra, Mumbai, Maharashtra. Acha, aap Indian Navy mein hai? Yes, ma'am. Okay. Last 5 to 6 months. Can you switch on your camera? Sorry, ma'am, because I live in a hostel type dormitory, so I can't switch on my camera. Okay, that's fine. I want to ma'am speak in English, and I also want to writing in English, because ma'am. Okay, you want to write. अगर बोलना जाएगा तो लिख तो पाओगे ही. Yes, ma'am. Because ma'am, in writing in English. I want to face many problems. Okay. Thank you. Hi, ma'am. Okay, thank you. Hello, Paan. Hello, ma'am. I am Sonu Kashyap from Haryana. Okay, Sonu, can you switch on your camera, please? Or, tumhare paas bhi network issue?
आवाज आ रही है मैम? आवाज तो आ रही है, चेहरा नहीं आ रहा। लाइट गई हुई हमारे यहाँ पे। इट्स फाइन। जी। आई एम सोनू कश्यप फ्रॉम हरियाणा। ओके। आई एम एमसीए एंड आई एम पर्सुइंग यूपीएससी बाय अंकित सर लास्ट सिक्स मंथ। ओके। Who is this Gudiya Maurya? I want to see her. Yes, ma'am. Yeah, so give me intro of yours. जी मैम, मेरा नाम गुड़िया मौर्या है और मैंने बीएससी फाइनल किया है और अभी मेरी आपके पास क्लियर नहीं आ रही, बी लिटिल लाउडर थोड़ा सा तेज। हेलो। या नाउ इट्स फाइन। यस मैम, तो अभी मेरी कुछ महीने पहले शादी हुई है तो अब मैं अपने ससुराल में हूँ और यहाँ से तैयारी कर रही हूँ यूपीएससी की। ओके मैम, मेरी इंग्लिश बहुत ज्यादा खराब है, मतलब ऐसा लगता है कोई बोलता रहता है तो हम सिर्फ उसको देखते रहते हैं क्या बोल रहे हैं, और मैं चाहती हूँ ना कि जैसे कोई चीज हिंदी में लिखी हुई है कहीं पर तो एक या कोई बोलता है तो मैं उसको बहुत अच्छे से समझ लेती हूँ, वो कहीं ना कहीं कुछ दिनों तक हमें याद रहता है, लेकिन जैसे इंग्लिश में कुछ पढ़ाया जाता है या सर कुछ बोलते हैं तो वो इधर इस कान से सुनाई देता है, इस कान से निकल जाता है, मैं उसको समझ नहीं पाती। ओके और मैम इंग्लिश है तो फिर बहुत सारी नहीं आती तो बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करती है, इसलिए मैं सीखना चाहती हूँ। ओके श्योर, आई विल टेक केयर ऑफ दैट, मैं ध्यान रखूंगी उस चीज का, रिलैक्स। ओके थैंक यू। या समवन एल्स, इज समवन एल्स इंटरेस्टेड? यस हेलो मैम, गुड इवनिंग, आई एम वर्षा, गुड इवनिंग फ्रॉम जोधपुर राजस्थान। वर्षा योर कैमरा इज स्विच्ड ऑफ। हेलो। या नाउ इट्स ऑन। ओके हेलो वर्षा मैम। यस मायसेल्फ वर्षा from Jodhpur, Rajasthan. I've done bachelor's in radiation technology from Dr. Aston Medical College, basically from doctor. I'm a radiation technologist at government employee. क्या बोल रहे हो, क्या कहीं से? Are you hiding from someone? Hello. किसी से छुपे हुए क्या? Hello. या आवाज आ रही है? Vasha, am I audible? बाकी सबको आ रही है आवाज? यस मैम। ओके ओके ओके। या तो और भी कोई इंटरेस्टेड है अपना इंट्रो देने में? आई जस्ट वांट टू टेक एवरीबॉडीज इंट्रो सो दैट मैं सबको जान तो सकूं कि मैं किसे पढ़ा रही हूँ। एवरीवन हैज डन, कोई भी नहीं बचा है अब। गुड इवनिंग मैम। गुड इवनिंग मैम, आई एम सोनिया, आई एम फ्रॉम हरियाणा, आई एम डन बीएससी नर्सिंग एंड आई एम प्रिपरेशन यूपीएससी लास्ट 5 to 6 months विद मिस्टर अंकित शर्मा जी। ओके जी। ओके थैंक यू सोनिया। थैंक यू मैम। समवन एल्स? या मैम, आई एम रितुल। यस आई एम रितुल कुमार सिंह। हेलो रितुल। Uttar Pradesh, and I am working as a science teacher since last 10 years. अच्छा आप science teacher हैं, फिर आप क्यों English सिखाते हैं? Demand है आज की, कभी-कभी बच्चे पूछ लेते हैं कुछ ऐसा तो fluency नहीं आ पाती है। Okay. To be fluent in English. Okay, you want to be fluent in English. Okay. Thank you, Ritual. Welcome. Someone else, कोई और interested in giving their intro? Open yourself. राहुल, आपने intro दे रखा है ना? No ma'am. अच्छा ठीक है. Hello. Hello. Yeah, give me. I'm myself Rahul Kumar, presently serving in Indian Navy. From last 11 years, I am preparing for UPSC exam from last 6 months under the guidance of Mr. Ankit Mishra. And I want to speak and understand the English, so that I want to gain knowledge in English. Okay, you want to be fluent in English.
ऑलमोस्ट यहाँ पे सब इंग्लिश में फ्लुएंट होना चाहते हैं. इंग्लिश स्पीकिंग एंड राइटिंग आल्सो मैडम, मैंने आपको बताया भी था अभी. हाँ हाँ ऑब्वियसली. अरे जब बोलने आ जाएगा तो लिखने में क्या दिक्कत है. या तो समवन एल्स, ओपन योरसेल्फ गाइस, जितना बोलोगे उतना हेल्प करेगा. कोई और इंटरेस्टेड है गिविंग देयर इंट्रो, प्लीज गिव मी. गुड इवनिंग मैम. Myself Vinod Kumar. I belong to Punjab. I done my graduation from Lovely Professional University. Okay. I work in railway. Okay. I want to learn English because it helps us to communicate with peoples. Okay, that's it. Yes, ma'am. Okay, thank you, Vinod. Yeah, could you or anyone else? Sabka ho gaya? Everyone has done. I just want yes. Koi bhi answer de do. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, yeah. So I just want an alertness in the class so that कि मैं क्या पढ़ा रही हूँ वो समझ भी आ रहा है या नहीं आ रहा है. So मतलब your answer and your quick answer I just want. जल्दी जल्दी answer देना है because the more and more you'll open yourself, जितना बोलोगे उतना help करेगा. Okay. Understand? Okay. Yeah, ma'am. Yeah. Guys, I am Anu Mitra. As your host has already told you, सबने सर ने बता ही दिया होगा आपको. Yes, ma'am. हाँ, so I am from Lucknow and I'll be teaching you the spoken English from a basic to the personality development, everything. Okay. सबके doubts and all that सब clear होंगे and any queries, कोई भी question हो, you can ask me at the end of the class. I'll make sure that everybody's doubt should be clear. Okay? Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay. Yeah. So, आज हम पहले स्टार्टिंग में हम अपना फर्स्ट टॉपिक कंप्लीट करते हैं. ओके. आपको कोई बता सकते हैं अगर हमें प्रेजेंट में कोई काम करना होता है, जैसे मुझे अभी आइसक्रीम खानी है, सो फिर मैं उसे कैसे इंग्लिश में बोलूंगी? जस्ट अ नॉर्मल सेंटेंस. आई जस्ट वांट यू एनी वन ऑफ यू कैन आंसर. प्रेजेंट में हमें जो काम करना होता है हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं? जैसे मुझे आइसक्रीम खानी है, कैसे बोलूंगी मैं इसे? खानी है या खाता हूँ? इतने सारे क्विक रिप्लाई, आई कैन नॉट इवन लाइक अंडरस्टैंड. या इसमें किसी ने प्रेजेंट इंडेफिनेट और कॉन्टिन्यूस का नाम बोला था, वो कैमरे पे आएगा प्लीज? या मैंने बोला था. हाँ, व्हाट्स योर नेम? कुमार अक्षय. या अक्षय, ग्रामर तो मत जाओ ब्रो. ओके. बहुत कंफ्यूज हो जाओगे. मैम प्रेजेंट की बात कर रही थी आपकी, अभी खानी है. दैट्स मीन हम कह सकते हैं खाना चाहती हूं. हाँ हाँ चाहती हैं, that's me नहीं बनाएंगे. I want to take ice cream. Exactly. I want to eat ice cream. होगा मैम, simple. हाँ simple है. eat भी लगा सकते हैं, take भी लगा सकते हैं. एक second, add किसने बोला? वो जरा कैमरे पे आना. किसने बोला था I want to add ice cream? प्रेजेंट में हम कोई भी काम जब करना चाहते है ना, उसमें हम वॉन्ट टू का यूज करते हैं. अंडरस्टैंड? Want to, और हम action की first form लगाते हैं. जैसे कि अभी मैं
मार्केट जाना चाहती हूँ तो मैं बोलूंगी आई वॉन्ट टू गो टू मार्केट. मैं अभी खाना खाना चाहती हूँ, आई वॉन्ट टू ईट फूड. ओके समझ आया? ओके मैम. और वैसे ही अगर मुझे कोई काम पास्ट में मैं करना चाहती थी, पास्ट मतलब पता है ना सबको जो काम हाँ, तो पास्ट में मैं जो भी काम करना चाहती थी वहां पे हम वर्ड यूज करेंगे वांटेड टू. राइट डाउन, एक नोटबुक बना लो, वहां पे लिखो ये सारे वर्ड्स. आई वांट एवरीबॉडी टू टेक आउट योर नोटबुक्स. सपोज टू भी लिख सकते हैं क्या? क्या चीज? सपोज टू कुछ करना चाहते हैं जस्ट. नहीं सपोज टू, सपोज यू आर नॉट सपोज टू. और सपोज टू कैसे? जस्ट कई बार सुना है ना लोगों से, तो आई सपोज टू वो सब लगे. आई सपोज टू ईट आइसक्रीम. नहीं, नो इट्स नॉट. या सब पेन नोटबुक लेके बैठे हैं ना? जी ओके जी मैडम. यस मैम. अपना कैमरा ऑफ कर लो, जो भी मतलब आंसर देगा वो अपना कैमरा ऑन कर लेना, अदरवाइज लेट कैमरा टू बी ऑफ. डिस्टर्बेंस सो लिखा वांट टू, आंसर भी दे देना बीच में. यस मैम. ओके सो वांट टू के आगे लिख लो प्रेजेंट में जो भी काम हम करना चाहते हैं, काम प्रेजेंट में हम करना चाहते हैं वहां पे हम वांट टू लगाते हैं. ओके यस मैम. और वही अगर हम पास्ट में कोई भी काम करना चाहते थे तो वहां पे हम वांटेड टू लगाते हैं. व्हाट वी यूज? वांटेड टू. वांटेड टू एग्जैक्टली. अब एक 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 करके सब मुझे मतलब एक एक सेंटेंस देना वांट टू एंड वांटेड टू. कोई वांट टू पे दे दो, कोई वांटेड टू पे, सब एक एक करके. या समवन हु हैज रिटन एनी काइंड ऑफ. आई वांट टू प्ले क्रिकेट. ओके यू वांट टू प्ले क्रिकेट, गुड. नेक्स्ट वांट टू क्रैक द यूपीएससी एग्जाम. ओके नेक्स्ट. आई वांट टू बिकम एन आईएएस ऑफिसर. ओके नेक्स्ट. ओपन योरसेल्फ गाइस, बोलो. I want to be an IPS officer, man. Repeated sentence मत बोलो. जितने ज़्यादा sentence सुनेंगे और जितने ज़्यादा sentence बोलेंगे वो ज़्यादा help करेगा. कुछ नया. Try something new. I want to be an. I want to learn English. Okay, you want to learn English. Okay, good. I want to be an ideal officer. What you want to be? I want to be an ideal officer. Okay, good, Prachi. I want to go Paris. You want Paris? It's not Paris, it's Paris. Jo bhi. I want to go to Switzerland. Camera on karo, Abhishek ji, camera on karo. Abhishek. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Camera on kariye zara. Okay, okay. हाँ, वो भी है. क्या है? बताना. Paris. पेरिस है, जो भी है नहीं है. ओके सेंटेंस वापस बोलना. आई वांट टू गो पेरिस. गुड नेक्स्ट. थैंक यू. आई वांट टू फ्लुएंट इन इंग्लिश. यूपीएससी. हां एक सेकंड ना. कौन? रितुल. या रितुल ठीक. आई वांट टू फ्लुएंट इन इंग्लिश. गुड. आई Next. I want to complete medieval today. Kya? I want to complete medieval history today. Okay, you want to complete history. Okay, whatever it was. Yeah, next. Okay, jo bhi. Yeah, this is Guria that more. You have switched on your camera. Can won't you speak something? Yes, ma'am. Yeah, speak. I want to drink. You want hai. Speak want. I want. Yes, want, exactly. I want to drink tea in Manali. Okay, good. Good.
अब wanted to से थोड़ा अब I want now some examples from wanted to. Yes, Divendri saying you have switched on your camera. You want to speak something? Yeah, I wanted to go to market. Okay. Next. More. Someone else? बस इतने ही है क्या? I wanted to go to Delhi. I wanted to go to Delhi. इसका मतलब क्या है? मैं दिल्ली जाना चाहता था. Good. Next. Someone else? बोलो. Hello. Yeah. Hello. Hello. I wanted to. I wanted to complete some urgent work, but due to project situation, unable to do it. Is this Rajneesh, right? Yes, madam. Wanted to नहीं होता है, wanted to. बोलो wanted to. Wanted to. Exactly. Now speak. बोलो बोलो सेंटेंस बोलो. I wanted to do what? Speak up. गलत बोलोगे ना ज्यादा से ज्यादा. I will tell you the right. बोलो लेकिन. I wanted to try a beautiful picture. What you wanted to try? I wanted to draw a beautiful picture. Okay, draw. Yeah. Okay, good. I wanted to purchase a new car yesterday. Yesterday only की ज़रूरत नहीं है. जब हम wanted to purchase, तो automatically past को वो करता है. Okay. हाँ. Next, कोई और. More examples. I wanted to play cricket. Okay. I wanted to meet my friends today. Ma'am. Wanted to के साथ today कैसे लगा दिया? कौन है ये? मैम मतलब आज प्रेजेंट में हम पहले मिलना चाहते थे, अभी तो शाम हो गया ना, कुछ ज्यादा प्रेजेंट में आ गए. मैम एग्जैक्टली मैं यही पूछना चाह रही थी. एक सेकंड बोला, एक सेकंड. या पहले वो मीर आए थोड़ा जरा. या मैम प्लीज स्विच ऑफ योर ऑडियो. या कैमरा ऑडियो सब ऑन करो. वेट प्रेजेंट में आओ. या मैम आई एम प्रेजेंट. हाँ प्रेजेंट में आ गए. कैमरा कहाँ है? अरे यार मेरे को बड़ा टाइम लगा. मीर आई वांट योर कैमरा टू बी ओपन. मैम हो तो गया. अच्छा हो गया. हाँ सो के बहुत ज्यादा ही प्रेजेंट में आ गए उसका मतलब आई वांट टू नो. नाउ आई वांट टू नो मैम आज जो समय मेरा चला गया वो पास्ट में हो गया ना. वो 10 बजे वाला टाइमिंग तो वापस नहीं आ सकता. नहीं आ सकता तो वो पास्ट हो गया. या That's why I told it that I wanted to meet my friends today. I wanted to meet my friends today. नहीं हो सकता. जब आपने बोला कि वो 10 बजे वाला टाइम चला गया, वो पास्ट था तुम्हारा, तो वो टुडे में क्यों आएगा? Means आज वाला 10, कल वाला 10. अच्छा आज वाला 10. तो उसको आप ऐसे बोलो, I wanted to meet my friends at 10 AM. Okay. Time बताओ. Today मत बोलो. Today बोलोगे तो वो want हो जाएगा. पूरा sentence ही change. Okay, I'll take care. Okay, please. ज़्यादा present में नहीं आना. Okay, ma'am. Okay. I'll take care. Want someone else to give example? कोई और? I want to go to my home as soon as possible. Okay. कोई और? Someone else? इसमें एक को doubt भी था ना? I wanted to learn Indian classical dance. Okay, you wanted to. Now you have learned? No. Okay. Prachi, can you switch on your camera? Okay, ma'am. Okay, you are Prachi. Okay, fine. Thank you. हाँ, इसमें से किसी को doubt भी था. अभी किसी को want to और wanted to में doubt है? Ma'am,
मेरे को यही पूछना था, अभी किसी ने बोला था जैसे वांटेड टू सेंटेंस लगाते हुए किसी ने टुमारो का यूज किया था मैम, तो आपने बोला किया था यस्टरडे, यस्टरडे। ये डाउट किसका था, कैन यू स्विच ऑन योर कैमरा, जिसका ये डाउट था। यस मैम। या सोनिया राइट? जी मैम। हाँ सोनिया बोलो। जी मैम, तो आपने बोला था कि यस्टरडे लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने वांटेड टू बोला है। हाँ बट मैम वांटेड टू में कल के दिन ही ये काम नहीं हुआ या करना चाहता था, तो कल के लिए यस्टरडे लगा सकते हैं ना, पास्ट में तो बीते हुए सारे दिन आ जाएंगे ऐसे, तो पता कैसे चलेगा कि कल की ही बात है या कब की बात है। वांटेड टू पता है ऑलरेडी पास्ट को वो करता है, ठीक है। अब वो पास्ट कुछ भी हो सकता है, अब आपका आने वाला फ्यूचर कुछ भी हो सकता है, वैसे ही पास्ट कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर आपको आइडेंटिफाई करना है कि मैं परसों की बात कर रहा हूँ, अंडरस्टैंड, तो वहां पे हम डे बिफोर यस्टरडे बोलते हैं। कल को हम यस्टरडे बोलते हैं और परसों को हम डे बिफोर यस्टरडे बोलते हैं। ओके सोनिया? नहीं मैम, वही तो अभी किसी ने यस्टरडे बोला था, आपने बोला था बोलने की जरूरत नहीं है, तो वो स्पेसिफाई करना चाह रहे कि यस्टरडे ये काम करना चाहते थे वो। तो वो वांटेड टू का मतलब ही सोनिया यही होता है कि हम कल ये काम करना चाहते थे। ओके नहीं मैम, तो परसों के लिए वांटेड टू नहीं लगाएंगे मैम? परसों के लिए भी वांटेड टू लगाएंगे क्योंकि परसों भी तो पास्ट ही था। मैं कहना चाह रही हूँ वांटेड टू लगाने के बाद भी हमें स्पेसिफाई करना पड़ेगा ना, यस्टरडे की बात है या उससे पहले अर्लियर की बात है। नहीं, इसे स्पेसिफाई करना जरूरी नहीं है। मैं कल आइसक्रीम खाने को करना पड़ेगा, बट परसों को तो करना पड़ेगा ना, डे बिफोर यस्टरडे लगाना ही पड़ेगा अगर परसों की बात करेंगे। ये तो करना ही पड़ेगा अगर आप स्पेसिफाई कर रहे हो। जैसे मैं 10th October को मुंबई जाना चाहता था, तो अब बोलोगे आई वॉन्टेड टू गो टू मुंबई। कैन यू स्विच ऑफ योर कैमरा वाइल डूइंग? या ओके डिस्टर्ब। हाँ, अगर हमें कोई डेट या फिर कुछ मेंशन करना है तो वहां पे हम बोलेंगे, अगर हमें स्पेसिफाई करना है कि हम कौन से पास्ट की बात कर रहे हैं। जैसे मैंने बोला कि मुझे 10th October को मुंबई जाना चाहती थी मैं, तो नाउ आई विल मेंशन कि आई वांटेड टू गो टू मुंबई ऑन 10th October, ठीक है, ऐसे मेंशन करेंगे हम। लेकिन अगर हम पास्ट की बात कर रहे हैं, कोई भी पास्ट, जैसे मैं आइसक्रीम खाना चाहती थी, मैं मार्केट जाना चाहती थी, तो वहां पे हमें बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर हम ये बोल रहे हैं मैं कब ये काम करना चाहती थी, जैसे मैं परसों आइसक्रीम खाना चाहती थी, मैं 5th को मार्केट जाना चाहती थी, तो तब हमें मेंशन करना पड़ेगा। डू यू गेट इट? जिसका डाउट था क्लियर? यस मैम, यस। ओके नाउ सोनिया गिव मी एन एग्जांपल नाउ। Sonia, audible? Yes, ma'am. हाँ, एक एग्जाम्पल दो। सोच रही हूँ क्या बताऊँ। कुछ भी बोलो। Quick reply. Sorry, ma'am, नहीं आ रहे ध्यान में। चलो ये बोलो, मैं कपड़े खरीदना चाहती हूँ। इसको इंग्लिश में बोलो। I want to shopping clothes. I want to buy clothes. Okay. Buy clothes. Sorry. हाँ. हाँ. Buy clothes. हाँ. बोलो. एक और ऐसी एक example दो. I want to buy gold. Good. Open yourself. जितना बोलोगे उतना ही help होगा. Okay. कोई और example दो. Thank you, ma'am. All students. Yeah. Welcome, Sonia. हाँ. कोई और example दो. I wanted to play music. You wanted to play music. Okay, good. Someone else? I wanted to spend some time with my child. What? I wanted to spend some time with my child. इसका मतलब क्या है? मैं कुछ समय अपने बच्चे के साथ व्यतीत करना चाहती थी. Okay, good. Okay, so now I will tell you some more important words. Okay. Okay, किसी को पता है कि चलो अगर मुझे बोलना है मुझे गोलगप्पे खाने का मन कर रहा है, अब हम इसे इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? एनीबॉडी?
गोलगप्पे को क्या बोलते हैं इंग्लिश में मैम? आई डोंट नो क्या बोलते, बताओ ट्राई क्या बोलते हैं? वाटर बॉल, वाटर बॉल. एग्जैक्टली चंदन, कैन यू स्विच ऑन वाटर बॉल? क्या था, किसने बोला है वाटर बॉल? चंदन, चंदन आंसर देके गायब. अच्छा है, ओके गुड. हाँ सो जिन्हें नहीं पता था वो लिख लो कि हम गोलगप्पे और जो भी गोलगप्पों को और वर्ड क्या क्या बोलते हैं गोलगप्पों को. कैन यू टेल मी? पानी पूरी, और पानी की टिक्की, और क्या? गुपचुप. इसकी टिक्की, पानी की टिक्की. अच्छा पानी की टिक्की भी बोलते हैं? सुना मैंने वो पानी की टिक्की वाला कैमरा ऑन करना. और क्या बोलते हैं गोलगप्पा, पानी की टिक्की और गुपचुप? पुचका. अच्छा गुपचुप, अच्छा ये भी है, गुपचुप भी वर्ड होता है. और पुचका किसने बोल दिया? हाँ जी मैम मैंने बोला. हाँ अच्छा चंदन ने बोला, क्या बोला था? पुचका, पुचका. हाँ तो फुटका बोलोगे वाटर बॉल. ओके और कोई, और कोई भी वर्ड होता है क्या? यस मैम पानी के बताशे. अच्छा पानी के बताशे, ओके. और कोई, सिर्फ बताशे? जिसको बिना पानी के खाना हो वो सिर्फ बताशे खाएगा. और कोई नाम, या फिर नाम खत्म हो गए? हो गया क्या, बस इतना ही बोलते हैं? यस और नो? मैम हमें तो इतने ही मालूम थे. अच्छा इतना ही मालूम. गर्ल्स कैन बेटर जनरली एक्सप्लेन इट. क्या क्या हेलो राहुल कुमार, व्हाट यू हैव रिटन इन चैट बॉक्स? राहुल कुमार प्लीज स्विच ऑन योर कैमरा. कौन है राहुल कुमार? मैं ब्लॉक कर दूंगी अगर मेरे बोलने पे कोई अगर अपना ऑन नहीं किया कैमरा, मैं तुरंत एग्जिट कर दूंगी. यस मैम कर दिया. ऑन करो कैमरा. व्हाट यू हैव रिटन इन चैट बॉक्स? मैम आप पूछ रही थी ना पानी पूरी को क्या बोलते हैं, तो पाकी बोलते हैं. क्या बोलते हैं? पड़ाके. पड़ाके क्या होता है? ये तो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम आई हैव. ओके पड़ाके, ओके. कुछ भी बोलते हो अब से वाटर बॉल्स बोलने हैं. अंडरस्टैंड? मैं गोलगप्पे खाना चाहती हूँ, आंसर दो कोई भी. आई वांट टू ईट वाटर, आई वांट टू ईट वाटर बॉल्स. मैं गोलगप्पे खाना चाहती थी. आई वांटेड टू ईट वाटर बॉल्स. वाटर बॉल, किसने से वाटर बॉल बोल दिया? आई वांटेड टू ईट वाटर बॉल जी. हाँ ओके. अगर हमें पोछा लगाना होता है तो पोछे लगाने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? मोप, मोपिंग द फ्लोर. व्हाट? फ्लोर क्लीनिंग. फ्लोर क्लीनिंग, ये तो साफ करना हो गया. फ्लोर स्वाइप, स्वाइप होता है. स्वाइप होता है मैम. वाइप आउट, वाइप आउट. वाइप आउट पता है कैसे बोलते हैं? जो हम वाइपर से करते हैं ऐसे ऐसे, वो समथिंग कुछ और टाइप फ्लोर होता है उस पे हम वाइपर से वो करते हैं, उसे वाइप ऑफ कहते हैं. पोछा लगाने को क्या कहते हैं? स्वाइप मैम, स्वाइप. स्वाइप, स्वाइप तो वो होता है जो हम शॉपिंग करने टाइम ऐसे ऐसे ऊपर ऊपर करते रहते हैं, वो होता है स्वाइप. मैम मोपिंग बोलते हैं क्या? स्वाइप वाला, आई वांट योर कैमरा टू बी ऑन. मैंने बोला था मैम स्वाइप. अच्छा आपने बोला था स्वाइप, क्यों बोला था?
मैम एक्चुअली क्रिकेट में भी देख मतलब बोला जाता है कि तो पोजा लगाने का क्या काम होता है मैम स्वाइप शॉट खेलता है ना मैम किसके साथ खेलता है स्वीप शॉट खेलता है स्वीप शॉट सॉरी मैम स्वीप शॉट खेलते हैं बैट लगाने से क्या कनेक्शन है मैम जो क्रिकेट में बैट के मार देते हैं मुझे ऐसा लगा स्वाइप होगा इसीलिए मैंने बोला वो झाड़ू लगाना होता है अरे अब झाड़ू लगाने वाला कौन था I want you to show me your face मैं फेस चालू नहीं कर सकता भी बताया मैंने आपको हाँ इसलिए फेस चालू नहीं कर सकता तो ऐसे ही झाड़ू लगाना पोछा लगाना बोलते हैं मैडम जो क्रिकेट में स्वीप शॉट होता है उसका मतलब यही होता है कि वो एकदम जमीन से सटा करके और जो एकदम स्वीप करके मारते वाला पूरा घुमाते हुए जी मैम सही बोल रहे हैं स्वीप शॉट ही उसको बोलते हैं झाड़ू लगा के मारना बैट के एक पैर से मारते हैं मैम तो यार ना हम लोग क्रिकेट मतलब उसको इस प्रकार से कह सकते हैं लपेट के मारना अरे डोंट ओके फाइन हम क्रिकेट की बात नहीं करें लपेट के मारो या चपेट के मारो आई डोंट केयर ठीक है पोचा लगाने को क्या कहते हैं वो बताओ लपेट के नहीं मारना आप कुछ मॉप द फ्लोर गुड कौन था ये मॉप द फ्लोर कैन यू टेल मी योर नेम मैम गजेंद्रनाथ गुड सो जिसे नहीं पता था वो राइट डाउन पोचा लगाने को इंग्लिश में हम मॉप द फ्लोर कहते हैं ओके सो सो मॉप द फ्लोर से कोई एग्जांपल देना मॉप द फ्लोर वाटर बॉल से कोई एग्जांपल देना आई वांटेड टू मॉप द फ्लोर मतलब भी बताना साथ में हिंदी में मैं पोछा लगाना चाहता था गुड डू इट कोई और आई डोंट वांट मॉप द फ्लोर आई डोंट वांट टू मॉप द फ्लोर इसका मतलब क्या है मैं पोछा नहीं लगाना चाहता हूँ अच्छा नहीं लगाना चाहते ओके नेक्स्ट समवन एल्स मैम मोपिंग बोलेंगे तो गलत हो जाएगा आई डू नॉट वांट मोपिंग नहीं मोपिंग द फ्लोर का मतलब अगर हम मोपिंग आई एन जी लगा रहे हैं इसका मतलब हम वो काम कर रहे हैं जैसे अगर मुझसे कोई पूछ रहा है तुम क्या कर रहे हो और मुझे बोल रहे हैं मैं पोछा लगा रही हूँ तो वहां पे हम बोलेंगे आई एम मोपिंग द फ्लोर ओके मोप द फ्लोर M-O-P. Mop the floor. F नहीं है. Mop the floor. सबको M-O-P ही लगा था ना किसी को M-O-F तो नहीं लगा था No ma'am. No ma'am. No ma'am. Okay. So, हमारी 7:30 तक की क्लास है सो अभी किसी को भी किसी भी चीज की क्वेरी है या फिर कुछ भी पूछना है यू कैन आस्क मी राइट नाउ मतलब मुझसे रिलेटेड या फिर कुछ भी पूछना हो क्लास से रिलेटेड टॉपिक से रिलेटेड एनीथिंग व्हाटएवर यू वांट टू आस्क यू कैन आस्क मी राइट नाउ मैम वो आप बता रहे थे जैसे आई वांट टू तो कई लोगों ने बोला आई वांट टू आईपीएस ऑफिसर है तो ऐसा भी बोल सकते हैं ना आई वाना बी आईपीएस ऑफिसर ये राइट है आईपीएस हाँ ये बोलते हैं ये स्टाइल में बोलते हैं ये मैंने हाँ मैंने सुना है इसलिए पूछा देखो स्टाइल में हम बहुत सारी चीजों को बोल देते हैं ब्रदर को हम स्टाइल में ब्रो नहीं बोलते हैं हाँ हाँ और भी बहुत सारी चीज चलो ओके कोई मुझे ऐसे वर्ड्स बताओ जिसे हम मतलब मिलेनियम करके उसका यूज करते हैं जैसे वो वर्ड बड़े होते हैं लेकिन हम उसके शॉर्ट फॉर्म में उसे बोलते हैं है ऐसे कोई वर्ड्स आप लोग के पास यस को यस यस को हम लोग या बोल देते हैं जनरली यस को किसको बोलते हैं ना यस को या बोल देते ना या हाँ या बोलते हैं और दूसरा मैम सिस्टर को सिस बोल देते हैं सिस बोल देते हैं सिस्टर को सिस बोल देते हैं एग्जैक्टली और डू नॉट को डोंट बोल देते हैं डोंट बोल देते हैं और ऐसे ही कैन नॉट को कांट बोल देते हैं कैन नॉट को कांट कांट बोलते हैं ओके और
थिंक पापा को पॉप बोलते हैं, पापा को पॉप बोलते हैं, ये तो कुछ ज्यादा ही फैशन हो गया. डैडी को डैड, डैडी को डैड बोलते हैं, डैडी को डैड जरूर बोलते हैं. हाँ, डैडी को डैड बोलते हैं, मम्मी को मॉम बोलते हैं. ये तो इंग्लिश में हो गया ना, मम्मी को मॉम बोलना, पापा को डैड बोलना. जैसे हम मॉम को मॉमी बोल देते हैं, बहुत सारे मतलब बहुत सारे स्टाइल होते हैं ना, वो वही सारे स्टाइल आ जाते हैं. और कोई स्टाइल बताओ. अभिषेक को अभी, अच्छा नाम भी है. और मेहर को मेही बोलते हैं. मैम नाम नहीं बताना है, वर्ड्स बताओ ताकि हमें भी नए वर्ड्स के बारे में पता लगे. गाड़ी मोड़ लीजिए इधर, गाड़ी मोड़. है कोई वर्ड? यस मैम, आई विल को इल बोलते हैं. क्या बोलते हैं आई विल को? आई की बात कॉमा लगा के डबल एल. अरे तो वो लिखने में होता है, बोलने में आई विल ही होगा. इल मत बोल देना, इल मतलब बीमार. नहीं आई आल बोल देना मैम, आई विल कॉल यू लेटर. आई डोंट कॉल यू, आई होता है. आई विल को, हां आई एम को एम बोलते हैं. I am. Yeah, right. Anyone else? Hello को hi बोल देते हैं. Hi तो अपना ही word होता है. Hello को hi नहीं बोलते. वो hi, hello, hey, what's up, ये सब एक ही होता है. को OMG भी बोलते हैं कभी कभी. Oh my God को OMG. Right. Okay. So ये किसने पूछा था कि हम मतलब किसे क्या बोल रहे थे, जिसे मैंने ये सारे examples बताए. Who was that? मैंने पूछा था. अनुषा गुप्ता. अब अपना doubt बताना. जी मैम, बस मैंने यही पूछा था कि ये जो आई वॉन्ट टू भी बोल रहे हैं ना, तो मैंने कई लोगों का सुना है कि आई वाना बी आ कुछ भी, जैसे सेंटेंस आई वाना बी आईएएस ऑफिसर, इसके लिए. हाँ, सो आई वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग. जो भी हम ये स्टाइल में या फिर स्लैंग में वर्ड यूज करते हैं ना, वो हम कहीं इंटरव्यू में जाते हैं या फिर किसी अच्छी जगह पे बात कर रहे होते हैं, ठीक है? अगर हम किसी अच्छी जगह बात कर रहे हैं जहाँ पे हमें अपने आप को रिप्रेजेंट करना है, या फिर हम किसी जॉब के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, वहां पे हम इतने चिलिंग वर्ड यूज नहीं करते हैं. ओके, इससे एक बहुत गंदा इंप्रेशन पड़ता है. वहां पे जितने प्रोफेशनल वर्ड्स यूज करो, वॉन्ट को वॉन्ट ही बोलो, हैव टू को हैव टू ही बोलो, आई डोंट को डोंट बोल सकते हैं. लेकिन बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो बहुत चिलिंग होते हैं, उनका यूज नहीं करना है. अंडरस्टैंड? यस मैम. ओके, सो योर डाउट इज क्लियर नाउ? यस मैम. ओके, या कोई और जिसको कोई भी डाउट है? मैम, व्हाट इज द प्रॉपर वे टू एक्सप्रेस योरसेल्फ? Proper way to express yourself. Okay, fine. I'm expressing myself right now. Okay. पहले आप अपने आप का इंट्रो दो मुझे. I am Ritul Kumar Singh. Okay. बस इतना ही? नहीं, पहले बता चुका हूँ ना. क्या बताया था, वापस बताना. I am Ritul Kumar Singh from Uttar Pradesh and I am a science teacher at Basic Education Department under UP government. Okay. तो इसमें express किया तो अपने अपने आप को full confidence के साथ करो. Hey everyone, अगर आप अपने friend के साथ हो, ठीक है, आप किसी ऐसी फ्रेंड के साथ अपना इंट्रो कर रहे हो, जैसे हम दोस्त मिलते हैं एंड देन फिर हम अपना इंट्रो देते हैं, तो उसमें बोलते हैं हाय आई एम अनु एंड आई एम टीचिंग अ स्पोकन इंग्लिश टू द चिल्ड्रन ऑफ अ ग्रुप पीपल. ओके, एंड द चिल्ड्रन इंक्लूड्स 10-20 मेंबर्स एंड आई टेक अर्ली क्लासेस एंड देन आई एम पेड फॉर दैट. सो ऐसे मतलब फुल ऑफ कॉन्फिडेंस जो बोल रहे हैं वो फुल ऑफ कॉन्फिडेंस बोलना है. बस अपने आप को एक्सप्रेस कर दिया. कभी भी अपना शॉर्ट नेम नहीं लेना. जैसे आपका नाम रितुल सिंह है, यू आर नॉट सपोज टू से रितुल. ओके, अपना पूरा नाम बोलना है. जहां पे भी हम किसी प्रोफेशनल जगह जाते हैं, हमें अपना पूरा नाम बोलना होता है. अंडरस्टैंड? सब एक बार इस इंट्रो तो सबने दिया ही है. ओके, सो एनी अदर क्वेरी एनीबडी इज हैविंग? कोई और क्वेश्चन? नो. Anyone?
ओके किसी को भी कोई क्वेरीज नहीं है सो गाइस लेट्स नाउ इट्स टाइम टू बेंड अप क्लास सो इट वाज रियली अ नाइस मीटिंग टू यू ऑल यू गेव मी अ वेरी क्विक रिप्लाई एंड दैट वाज रियली गुड ओके थैंक यू मैम थैंक यू मैम नाइस टू मीट यू थैंक यू मैम थैंक यू मैम थैंक यू